तेरी धड़कन ही जिंदगी का किस्सा है मेरा। छोटू जी, तेरी धड़कन ही जिंदगी का किस्सा है मेरा, तू जिंदगी का अहम हिस्सा है मेरा। तेरी धड़कन ही जिंदगी का किस्सा है मेरा, तू जिंदगी का अहम हिस्सा है मेरा। मेरी मोहब्बत तुझसे सिर्फ लफ्जों से नहीं, मेरी मोहब्बत तुझसे सिर्फ लफ्जों से नहीं, तेरी रूह से रूह तक का रिश्ता है मेरा। तेरी रूह से रूह तक का रिश्ता है मेरा। दिल से प्यार से लव यू छोटू जी, लव यू। छोटू जी, अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको शायरी कैसी लगी। प्लीज़ डोंट फॉरगेट लाइक।